एक बार एक शिष्य ने अपने गुरु से पूछा, ज़्यादातर लोग अपने जीवन में अच्छी बातों से ज़्यादा बुरी बातें ही क्यों याद रखते हैं। तभी उस गुरु ने अपने शिष्य से कहा, जब तुम खाना खाते हो तब तुम्हारे दांत में कभी भी खाना अटक जाता है। तब शिष्य ने कहा, हाँ अटक जाता है। तब गुरु ने शिष्य से कहा, जब तुम्हारे एक दांत में खाना अटक जाता है लेकिन 31 दांत ऐसे हैं जिसमें कुछ खाना अटका नहीं है, फिर भी तुम्हारी जीभ वहीं जाती है जिस दांत में तुम्हारा खाना अटका है। उसी तरह मन का स्वभाव भी जीभ की तरह है। हमारे जीवन में 31 अच्छी चीज़ें हो रही होंगी, लेकिन जहाँ कुछ अटका हुआ है उधर ही हमारा मन जाता है, क्योंकि मन का स्वभाव ही ऐसा है।